हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक ट्रैवलर श्रीकांत। और आज है डे 4 और मैं हूँ दिल्ली में। दिल्ली का सीन कुछ ऐसा है। दिल्ली घूमने का मन तो बहुत है, लेकिन अकॉर्डिंग टू प्लान टाइम नहीं है उतना। एक्चुअली अर्ली मॉर्निंग निकलने का ही प्लान था, लेकिन बाइक का कुछ काम था, इसलिए डिसाइड किया कि बाइक का काम पहले कर लेते और फिर आफ्टरनून में निकलते चंडीगढ़ के लिए। चंडीगढ़ का रास्ता है लगभग 6 घंटे का। सो 1-2-3 बजे भी निकला तो अभी मैं 8-9 बजे तक आराम से चंडीगढ़ पहुंच जाऊंगा। सो लेट्स सी कैसा रहता है आगे का सफ़र। थ्री 3:40 हुए। दिल्ली से निकलने का प्लान है। सब पैकिंग भी हो गई है बाइक पे, एज यू कैन सी। बट ये बारिश अचानक आ गई है और लाइट देख सकते हैं आप। अभी ऐसा लग रहा है 7:15 टाइमिंग हो रहा है, बट एक्चुअली 3:30 बजे। तो जैसे ही बारिश होती है मैं निकल रहा हूँ चंडीगढ़ के लिए। बारिश पूरी तरह से रुक गई थी, उसके बाद मैं निकला, लेकिन अभी फिर से ज़ोरदार बारिश शुरू हो गई है, तो लगता है कि थोड़ी देर रुकना ही बेटर रहेगा। कितना चालू था क्या हो गया था? पूरा शूज चला गया था पानी। कहाँ से जाना है? साइड में बैग लगेगा क्या? नहीं ना? नेक्स्ट डे। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं अभी चंडीगढ़ में हूँ और चंडीगढ़ से मनाली जा रहा हूँ। और अब तक का पुणे टू चंडीगढ़ का सफ़र सक्सेसफुल रहा। पहले पुणे से इंदौर, फिर इंदौर से आगरा, आगरा से दिल्ली और दिल्ली से चंडीगढ़। अभी 7 बजे निकलने का प्लान था, 7:45 हो रहा है, तो मैं भी फटाफट सब रेडी होके निकलता हूँ।
टाइम हो रहा है अभी 1:30 और मैं पहुंच गया हूँ मंडी में। 6 घंटे का रास्ता था लेकिन जल्दी हो गया, ट्रैफिक नहीं मिला कुछ नहीं, तो 5.5 घंटे में मैं नॉन स्टॉप आ गया। अभी प्लान है लंच का, सो लंच के लिए मैं रेस्टोरेंट ढूंढ रहा हूँ। मस्त रेस्टोरेंट था, खाना भी एकदम बढ़िया मिला। अभी टाइम हो रहा है 3:40 और 2 घंटे का ब्रेक हो गया, लेकिन ठीक है, आगे का रास्ता 3 घंटे का ही है। तो 7 से 8 बजे तक मनाली आराम से मैं पहुंच जाऊंगा, ऐसा लग रहा है। फर्क था, चलो ना अपने को पड़ता टाइम हो रहा है 7:50। जैसा कि मैंने सोचा था 8 बजे से पहले मैं मनाली पहुंच गया हूं और आगे का प्लान कुछ नहीं है, अभी डिनर वगैरह करके सोना है और कल सुबह जल्दी लेह के लिए निकलना है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। बाबूजी।
होटल सर हाँ हाँ बढ़िया बेस्ट। नहीं बुक किया श्रीकांत। हाँ हाय सर। कहाँ लगा भाई यहाँ लगा चलेगा ना नंबर वाला तेरा। मेरे नंबर वाले